अरे तुम्हें पता है ना सर का बर्थडे, फिर भी लेट आ रहे हो। चलो जाओ जल्दी, कितना काम पड़ा है। चलो केक खाते हैं। ये तो चॉकलेट केक है, ये मैं नहीं खाती। पूरे 500 रुपए का केक है। क्या इतना सस्ता? अब तो और नहीं खाना। सर मैं ये केक ले जा सकता हूँ क्या? हाँ ले जाना, पर अभी सफाई करो। ठीक है सर। भाई चिप्स खाएगा? हाँ खाऊंगा ना। अब गिरी भी कौन खाएगा? सर मैं वो सब भी ले जा सकता हूँ क्या? हाँ ले जाना, पर अभी तो सफाई करो। हाँ सर। जो धागे से छूटा ये रिश्ता, अरे ये माली भैया सारा सामान कहाँ ले जा रहे हैं? चलो देख केक के खाते आते हैं। हैं। पापा मेरे बर्थडे का केक लाए हो? हाँ बेटा लाए हो ना। हाँ। थैंक यू पापा। अब हम कभी खाना वेस्ट नहीं करेंगे।